दोस्तों, हमारे हिंदी फिल्मों को हिट बनाने में जितना अहम किरदार कलाकारों और इस फिल्म की कहानी का होता है, उतना ही अहम हिस्सा उस फिल्म के गानों का भी होता है। अगर फिल्म के गाने मेलोडियस होते हैं तो वो सदा सदा के लिए लोगों की यादों में रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों, गाना तो हर कोई गा लेता है, लेकिन अपनी आवाज़ की एक अलग पहचान छोड़ना हर किसी के बस की बात नहीं होता। पर हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री में कई दिग्गज सिंगर्स हैं जिन्होंने अपनी रूहानी आवाज़ से दर्शकों का दिल जीत लिया और आज भी इनकी आवाज़ का जादू लोगों पर चढ़ता हुआ दिखता है। लेकिन दोस्तों, अपनी रूहानी आवाज़ से सभी का मनोरंजन करने वाले इन सिंगर्स के रियल लाइफ बच्चों के बारे में क्या आप जानते हैं? नहीं जानते? कोई बात नहीं, हमें ना आपको बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। नंबर 6, अरिजीत सिंह। यूथ जनरेशन की सबसे पहली पसंद माने जाते हैं अरिजीत सिंह, जिन्होंने अपने दर्द भरे गानों से लोगों को दीवाना बनाया। इनकी सुरीली आवाज़ जब लोगों के कानों में गूंजती है तो लोग अपने गमों को भूल जाते हैं और आज के ज़माने में शायद ही कोई ऐसा हो जो अरिजीत सिंह को टक्कर दे सके। लेकिन अगर बात करें इस मशहूर गायक के बच्चों की, तो इनके 2 बेटे हैं जो अभी बड़े छोटे हैं और अपनी पढ़ाई करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि फिलहाल अभी दोनों छोटे हैं, लेकिन अभी से अपने पापा के नक्शे कदम पर चलते हैं। इनकी एक्टिविटीज़ को देखकर लगता है कि फ्यूचर में बड़े सिंगर बनेंगे। नंबर 5, अलका याग्निक। अलका याग्निक का बॉलीवुड में बहुत बड़ा नाम है, जिन्होंने अपनी दिलकश आवाज़ से सबको दीवाना बनाया। दुनिया के दिग्गज सिंगर में पहचान बनाने वाली अलका याग्निक ने देश ही नहीं बल्कि दुनिया भर में अपनी आवाज़ का जादू बिखेरा। अगर बात करें इनके बच्चों की, तो इनकी एक बेटी है जिसका नाम सायशा कपूर है, जो अपनी मम्मी की तरह सिंगर तो नहीं बल्कि एक बिजनेस वूमन है और ये मुंबई के कई रेस्टोरेंट की मालकिन है। आपको बता दें इनकी बेटी काफ़ी स्टाइलिश और खूबसूरत है, जैसा कि इनके तस्वीरों में देख सकते हैं। नंबर 4, किशोर कुमार। बॉलीवुड के दिग्गज स्टार किशोर कुमार किसी पहचान के मोहताज नहीं है। सिंगिंग, एक्टिंग, म्यूजिक डायरेक्शन से लेकर लिरिक्स राइटर, हर काम में माहिर थे ये। इन्होंने अपनी सुरीली आवाज़ से करोड़ों लोगों का दिल जीता। लेकिन अगर बात करें इनके बच्चों की, तो इनके 2 बेटे हैं, अमित कुमार और सुमित कुमार, जिनमें अमित कुमार एक अभिनेता है जिन्होंने तेजाब, कभी हाँ कभी ना, त्रिदेव जैसी फिल्मों में काम किया। वहीं अगर बात करें सुमित कुमार की, तो वो एक फिल्म निर्माता है जिन्होंने बचना है हसीनो, नाच, कैप, कर्मा जैसी फिल्मों का निर्माण किया। नंबर 3, AR रहमान। संगीत के जादूगर AR रहमान देश के सबसे अच्छे कंपोजर्स में से माने जाते हैं, जिन्होंने अपनी बेहतरीन गायकी का जलवा पूरे विश्व में बिखेरा। आज भी इनके द्वारा गाए गए गीत लोगों की जुबान पर रहते हैं। लेकिन अगर बात करें इनके बच्चों की, तो इनके 3 बच्चे हैं, 2 बेटी खतीजा रहमान और रहीमा रहमान और बेटा AR आमीन है। अगर बात करें इनकी बेटियों की, तो खतीजा रहमान एक अभिनेत्री है जिन्हें रोबोट फिल्म में काम करने के लिए जाना जाता है। इनकी छोटी बेटी रहीमा रहमान सोशल मीडिया पर हमेशा एक्टिव रहती है। वहीं अगर बात करेंगे बेटे AR अमीन की, तो वो जाने माने सिंगर है जिन्हें निर्मला कॉन्वेंट और कपल्स रिट्रीट फिल्मों में गाना गाने के लिए जाना जाता है। नंबर 2, सोनू निगम। अपनी दमदार आवाज़ से सबका मन मोहने वाले गायक सोनू निगम की आवाज़ का हर कोई दीवाना है। इनकी आवाज़ में वो दम है जो लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचता है। अगर बात की जाए इनके द्वारा गाए गए गानों की, तो उन्होंने अखियों से गोली मारे, माँ शेरा वाली, तेरा शेर आ गया, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का जैसी कई सुपरहिट गाने गाए हैं। अगर बात करें इस शानदार सिंगर के बच्चों की, तो इनका एक बेटा है जिसका नाम निवान निगम है। इनका जन्म 2007 में हुआ। अभी फिलहाल 13 साल का है, अपनी पढ़ाई कर रहा है। लेकिन आपको बता दें, निवान निगम भी अपने पापा की तरह सिंगर बनना चाहते हैं और बिल्कुल अपने पापा के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। निवान निगम ने कई स्टेज शो में अपने पापा के साथ गाना गाया है। नंबर 1, लता मंगेशकर। हिंदुस्तान के संगीत की दुनिया में पिछले 6 दशकों से अगर किसी की आवाज़ का जादू जनता पर चलता आया है, तो वो है दिग्गज गायिका लता मंगेशकर, जिन्होंने अपनी मधुर आवाज़ के दम पर देश में ही नहीं बल्कि विदेश में भी खूब नाम कमाया। अगर बात करें इनके बच्चों की, तो आपको बता दें इन्होंने शादी नहीं की है, जिसके चलते इनकी कोई संतान नहीं है। दोस्तों, इन दमदार सिंगर में आपके फेवरेट सिंगर कौन सा है? आप उनका नाम कमेंट बॉक्स में बता दो और बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी बातें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो।